तो आज हमने मंगाया है ट्यूब पंक्चर किट। तो अनबॉक्स करते हैं क्या क्या इसमें आया है। आई थिंक मैंने कुछ ज़्यादा बड़ा मंगा लिया है। कुछ ये पैचेस हैं, ये कुछ वॉल्व हैं, 5 वॉल्व, ये कुछ टायर ओपनिंग के लिए, ज़्यादा बड़ा वाला मंगा लिया है शायद। और क्या क्या है, एक स्पैनर है, बस बाकी और कुछ नहीं है। एक ये मंगाया है, इसका मैंने साइज देख लिया था, मेरी बाइक को कौन सा लगता है उसके अकॉर्डिंग मैंने वहाँ पर सेलेक्ट किया था। ये कुछ ट्यूब को घिसने के लिए सैंड पेपर, और एक ये पंचर जोड़ने के लिए लिक्विड है। ये बड़े पैचेस 5 है, ये 4 हैं आई थिंक। देखिए वाल्व चेंज करने के लिए, और 2 ये तो इतना ये सामान आया इसमें 499 रुपीज़ में। अमेज़ोन से मैंने ऑर्डर किया था। सो ट्यूबलेस का किट तो ईजिली आ जाता है, छोटा भी रहता है, बट जो ट्यूब टायर रहते हैं, अभी जो मेरी एक्सपल्स है उसमें ट्यूब टायर है, तो उसको अगर कहीं पंचर वगैरह हो जाता तो इस टाइप का किट लगेगा। इसमें दूसरा ऑप्शन भी है, ये साइज में है, इसका आधा भी आता है। क्वालिटी वाइज तो काफ़ी ठीक लग रहा है। बाकी ये कैसा काम करेगा कभी ज़रूरत पड़ी तो इमरजेंसी में। सो बस इतना ही था इसका, बाकी तो कुछ है नहीं। इसको यूज करके देख नहीं सकते हम लोग, जब कभी ज़रूरत पड़ेगा तभी इसको यूज करेंगे। एंड उसका वो टाइम पे ही मैं वीडियो बनाता हूँ कैसे इसको ओपन करते हैं, क्या करते हैं। सो थैंक यू।